નમસ્કાર દર્શક મિત્રો સ્વાગત છે આપનું બુલેટિન ઇન્ડિયાની વિશેષ રજૂઆત ખેતી મારું સ્વાભિમાન અંતર્ગત દર્શક મિત્રો આજે આપણે ચર્ચા કરવાના છે ટામેટાની ખેતી વિશે ટામેટું એટલે એક રસોડાનું અભિન્ન અંગ સમાન આપણે માની શકીએ દાળ હોય ભાત શાક હોય કે બીજી કોઈપણ જે ગ્રેવી બનાવતી હોય છે વિવિધ પ્રકારના જે શાકભાજીને બનતા હોય છે તેની અંદર ટામેટો ચોક્કસથી આપણે એનો ઉપયોગ કરતા જ હોઈએ છીએ ત્યારે ટામેટાની ખેતી કેવી રીતે કરવી કેવા સમયે કરવી કેવી રીતે તેનું પાકની લણણી કરવી સાથે સાથે તેને કેવા પ્રકારની જમીનની તૈયારી કરવી કેવું ખાતર આપવું તેની કાળજી જે છે તે કાળજી કેવા પ્રકારે રાખવી નિંદણ જે છે તેને કેવી રીતે બચાવવું તેને જે અલગ અલગ પ્રકારના જીવાણુ કીટાણુ ફંગસ કે જે લાગતું હોય છે તેનાથી પાકને કેવી રીતે બચાવી શકાય સાથે જ અત્યારે ઘર આંગણે પણ શાકભાજી લગાવવાનો એક ક્રેઝ જોવા મળતો હોય છે ત્યારે ખાસ કરીને વાત એ પણ કરીશું કે ઘર આંગણે આપણે ટામેટું ઉગાડવું છે તો ટામેટાને આપણે કેવી રીતે ઉગાડી શકીએ કે આપણું પોતે જે વાવીએ છીએ અને એ વસ્તુ જ આપણે જ્યારે ખાઈએ ત્યારે એનો આનંદ એની મજા કંઈક અલગ જ હોય છે અને પ્યોર ઓર્ગેનિક આપણે જોતા હોઈએ છીએ ત્યારે કુંડાની અંદર પણ ટામેટાની આપણે વાવણી કરી શકતા હોઈએ છીએ એ જ અંતર્ગત આપણી સાથે ચર્ચા કરવા માટે જોડાઈ ચૂક્યા છે ખેતી નિષ્ણાત ભરતભાઈ રાજપૂત કે જેઓ જણાવશે ખેડૂત મિત્રોને કે ટામેટાની ખેતી કરવી છે તો કેવી રીતે કરી શકાય શું કાળજી રાખવી કેવા પ્રકારે શું ખાતર પિયતની વ્યવસ્થા વગેરેની વાત કરીશું સાથે જ ઘર આંગણે અગર ટામેટું વાવવું છે તો ટામેટું કેવી રીતે વાવી શકાય કુંડું સાઈઝ તેનું પોટિંગ સોઇલ કેવી રીતે તૈયાર કરવું તે અંગેની માહિતી આપણને ભરતભાઈ આપશે ભરતભાઈ સ્વાગત છે આપનું ભરતભાઈ અભિન્ન અંગ રસોડાનું ટામેટું અને એક ભાવતું આપણે સલાડમાં પણ તેનો ઉપયોગ કરતા હોઈએ છીએ ત્યારે ઘર ઘરમાં જાણીતું અને નાનાથી લઈને મોટા દરેક લોકો ટામેટાને પ્રિય માનતા હોય છે અને ખેડૂતોમાં પણ એક રોકડિયા પાક તરીકે ટામેટાને આપણે જોતા હોઈએ છીએ ત્યારે ટામેટાની જે ખેતી જે કરવાની વાત છે ત્યારે ટામેટાની ખેતી કેવી રીતે કરવી જમીનને કેવી રીતે તૈયાર કરવી અને બીજથી રોપણી કરવી કે પછી ધરુંથી શું કહેશો ભરતભાઈ ટામેટા જો સબ્જી એ મેના જાતા હે जो आलू और प्याज उसके बाद जो इस्तेमाल होने वाली सबसे ज्यादा सब्जियों में टमेटा को गिना जाता है टमेटा का इस्तेमाल हर तरह की सब्जी में होता है पूरी दुनिया में सबसे अधिक खाए जाने वाली सब्जी टमेटा की मानी जाती है ये सब्जी के अलावा सलाद के रूप में भी उपयोग में लिया जाता है और टमेटा की फसल को साल के किसी भी मौसम में किया जा सकता है टमाटर का सेवन मानव शरीर के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है क्योंकि टमाटर के अंदर कई तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं जैसे प्रोटीन है कैल्शियम है फोस्फोरस है विटामिन सी है जैसे तत्व इसमें उपस्थित रहता है टमाटर की खेती का व्यापारिक इस्तेमाल भी किया जाता है जो सब्जी सब्जी और सलाद और उसके साथ साथ में उससे सोस और चटनी भी बनाई जा सकती है टमाटर की खेती नियमित रूप से और वैज्ञानिक तरीके से की जाए तो इससे अच्छी आमदनी फार्मर कमा सकता है वैसे तो टमाटर की खेती पूरे साल भर की जा सकती है परंतु ठंडियों के मौसम में इसे खास ध्यान देना पड़ता है क्योंकि ठंडे मौसम में पाला जो गिरता है उससे टमाटर की फसल को नुकसान पहुंचता है दूसरा कि टमाटर की खेती के लिए मिट्टी की जो आवश्यकता होती है टमाटर की खेती के लिए जल निकासी वाली उपयुक्त जल निकासी वाली मिट्टी की आवश्यकता रहती है जो जिसको दोमट मिट्टी बोलते हैं दोमट मिट्टी के अतिरिक्त किसी भी मिट्टी में इसकी फसल को किया जा सकता है लेकिन अच्छे उत्पादन के लिए कोमट मिट्टी यूज में ली जाती है साथ ही इसका जो पीएच है मिट्टी का वो साढ़े छह से साढ़े सात के बीच में होना चाहिए और मिट्टी में उपयुक्त कार्बन कार्बन तत्व होने जरूरी होते हैं जहां जल भराव वाली मिट्टी होती है वहां पर खेती करना उचित नहीं होता है क्योंकि भरे हुए जल में फसल में रोग लगने की संभावना बढ़ जाती है और टमाटर के पौधे जमीन के समीप होते और यदि भूमि में जल भरा रहेगा तो फल के भी खराब होने की संभावना रहती है ये सारी चीज़ के के सिलेक्शन लिए प्रजाति तो आपने खास कर गुजरात जवाती हो टमाटर में कई हाइब्रिड किस्में हैं आजकल बाजार में टमाटर की कई हाइब्रिड किस्में मिल जाती हैं उसमें अलग अलग वातावरण जलवायु के हिसाब से तैयार हुई होती है और उसके प्रोडक्शन के हिसाब से उसको तैयार की जाती है जैसे संकर किस्म उसमें पहला जैसे है स्वर्ण नवीन किस्म के टमाटर हैं ये जो टमाटर की किस्म है वो 60 से पैंसठ दिन के समय फल तोड़ने लायक हो जाते हैं लगाने के बाद में 60 से पैंसठ दिन में फल तोड़ने लायक होते हैं और इस किस्म के जो फल होते हैं वो लाल रंग के होते हैं और अंडाकार अंडाकार होते हैं और इसका प्रति एकड़ छसो क्विंटल का उत्पादन मिलता है और ये झुलसे जु, रोग से रोग प्रतिरोधक वैरायटी है सेकेंड जो वैरायटी है वो गोल्डन रेड वेराइटी प्लांट कहते हैं इसको इसमें ये सर्दियों के मौसम में लगाई जाती है और ये लाल रंग के गोलाकार आकार के फल होते हैं इसके और 700 सौ क्विंटल प्रति हेक्टर के हिसाब से ये उत्पादन देती है और इसमें जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो मुरजा रोग के प्रति रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वेराइटी में थर्ड वेरायटी जो है पूफ्ट वेरायटी है ये 350 सौ पचास क्विंटल प्रति के हिसाब से उत्पादन देती है और ये अत्यधिक ठंडे राज्य जो होते हैं उन उनके लिए ये बनाई गई वेरायटी है और पर्वतीय सेक्टर जो पर्वत वाले सेक्टर हैं वहां पे ये किस्म को ज्यादा लगाया जाता है चौथी वेरायटी पंज, पंजाब पंजाब डेट वेराइटी टोमेटो ये जो वेरायटी है वो डेट पाम की तरह छोटे टोमेटा होते हैं और ये टाइम पीरियड इसका नब्बे दिन का होता है और ये लुधियाना कृषि विश्वविद्यालय द्वारा तैयार की गई वेराइटी। दूसरी वेराइटी है दूसरी वेरायटी काशी अमन वैरायटी है ये टमाटर की किस्म में पूर्ण पर्ण कुंचन रोग जो होता है उस उसके प्रति ये रेजिस्टेंट होती है 80 से नब्बे दिन का समय ये वेरायटी लेती है और 500 से 600 सौ क्विंटल प्रति हेक्टेयर इसका उत्पादन होता है इस टाइप से काफी सारी वेराइटी है जो उनके उत्पादन टाइम पीरियड और उसके ऊपर डिपेंड होती है जैसे गुजरात में अभिनव वेराइटी है हिमसोना वेराइटी है फिर ये दिव्य वेराइटी है गोल्डन वेल्थ वेराइटी है ये काफी सारी वेराइटी है नामधारी की अलग अलग वेराइटीज है फिर सीजेंटा कंपनी की काफी वेरायटी है वो अपने यहाँ पे चलती है ત્યારે વાવણી વખતે ખાસ કરીને શું ધ્યાન રાખવું બે છોડ વચ્ચે કેટલું અંતર રાખવું અને જે હાર બનાવતા હોઈએ છે તે બે હાર વચ્ચેનું અંતર કેટલું જોઈએ ટામેટા ખેતી છે एक्चुअल में उस खेती की जुताई अच्छे से कर, करके खेत तैयार करना चाहिए पहले फसल के जो पहले फसल लगी हुई है उनके अवशेषों को निकाल के खेत को दो तीन तिरछी जुताई करके तैयार करना चाहिए एक दो दिन के लिए फिर उसको खेत को छोड़ देना चाहिए फिर उसमें जो कंपोस्ट खातर होती है वो डाल के एक जुताई फिर करनी चाहिए और अच्छे भू भूरी मिट्टी करके उसको टमाटर पे भूल भूरी मिट्टी जैसे हो जाए तो टमाटर की फसल उस खेतर में अच्छी तरीके से लगाई जा सकती है और की जा सकती है और जो इनके बीच का जो डिस्टेंस की बात है तो पौधे से पौधे का डिस्टेंस दो तो फीट का रहता है और रो से रो का डिस्टेंस लगभग पांच से छह फिट का रो से रो का डिस्टेंस रहता है और दूसरा इसको पौधे को लगाते वक्त नहीं, नहीं। जब पौधे बड़े होते हैं तो इसको बांस से दोनों तरफ बांस बांध के उसके तार के ऊपर इसकी बेल पौधे को चलाया जाता है यानी जमीन पे जब पौधा चलेगा तो पौधा के फ्रूट और पौधा खराब हो जाता है इसलिए उसको तार से बांध के तार के ऊपर पौधे को चलाया जाता है दो तार बांध के बांस से बांस और तार बांधा जाता है

और यदि हाइब्रिड बीआरएन है तो 250 से 300 ग्राम बीज की जरूरत पड़ती है और बीजों को उगाने के लिए पहले क्यारिया तैयार कर लेनी पड़ती है और इसके बाद उन क्यारियों को अच्छा खाकर डाल के और कार्बो की जो कार्बो क्यूरोन एक तो पेस्टिसाइडिसाइड का वर्क करता है वो केमिकल को ऊपर क्यारियों में छिड़क के क्यारिया तैयार करते हैं और इससे रोग रोग रोगग्रस्त रो होने से पौधे को ये बचाता है जो उपचारित मिट्टी होती है उसमें पौधे सीड डाल के पौधे तैयार किए जाते हैं और ये जो पौधे हैं 25 से 30 दिन में या पैतीस दिन में पौधे लगाने लायक हो जाते हैं फिर उसको फील्ड में ट्रांसफर कर सकते हैं और जब भी पौधे लगाने हैं तो जो छह फीट पे या पांच फीट पे जो कैरिये तैयार करी है उन कार्यों को पहले ड्रिप सिस्टम है तो ड्रिप ड्रिप को चालू कर देना चाहिए एक दिन पहले ड्रिप को चालू करके मिट्टी को गीला कर देना चाहिए फिर पौधे लगाने चाहिए और पौधे जब पौध लगा रहे हैं तो पौध में जैसे सेकंड या दे करते तो उसमें ट्राइकोडर्मा के गोल का ड्रेंचिंग कराया जा सकता है और ट्राइकोडर्मा का ड्रेंचिंग कराया जाना चाहिए रोपनी जय करे वक्ते खास के प्रकार खातर जमीन में राखव जरूरी जे अलग अलग फंगस नीम केक करता हुए वर्मी नी करी के विकास सारी रीते थी सके जैसे ये जो पौधे बेड, बेड ही लगाने चाहिए तो बेड, बेड तैयार करते तो लगभग आधे से एक फीट के बेड होते हैं और बेड पे ही पौधे लगाए जाते हैं जिससे क्या कि फ्रूट भी खराब नहीं होता है और पौधों को पानी भी केवल नमी की जरूरत होती है तो बेड तैयार करके आप फसल को लगा सकते हैं अबे वावेतर जे करिए छे वावेतर करे पछे खातर आपानी जे प्रक्रिया छे तबक्का वार केवा प्रकार नू खातर आपू जरूरी अने कितला प्रमाण मां आपू जरूरी जो बेड बे, बे तैयार कर रहे हैं उस समय आप खातर उसमें पहले आप जैसे कोहे वाला खातर या छाने खातर आप डालते हैं तो तीस से पैंतीस टन के हिसाब से आपको खातर डालना है प्रति एकड़ और उसके बाद में उस साथ में जो पौध लगा रहे हैं या बेड तैयार कर रहे हैं तो बेड के साथ में आप डीएपी फर्टिलाइजर तो 100 हंड्रेड के जी प्रति एकड़ के हिसाब से आप डाल सकते हैं और जब पौध लग जाती है तो पौध लगने के 15 से 20 दिन बाद आप उसमें 19-20 फर्टिलाइजर और जब 40 से का पैंतालीस दिन का पौधा हो जाता है तो उसमें बारह इकसठ फर्टिलाइजर दिया जाता है और जब फूल आने की आ, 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 आने लगते हैं तो फूल के टाइम आप जीरो बाउंड 34 का यूज ले सकते हैं तेरह चालीस तेर से तेर फर्टिलाइजर का यूज दिया जा सकता है और फ्रूटिंग के टाइम आप જીરુભામ સુધી ખૂબ જ મેચ્યુરિટી પિરિયડમાં આવે હે તો ઝીરો ઝીરો પચાસ યુઝ લેવા વોટર સુરિવર્ત ઓકે હવે જીવાત જે લાગતી હોય છે એને અલગ અલગ પ્રકારની જીવાત લાગતી હોય છે લીલી અળ લાગતી હોય છે કોઈ ક્યારેક સુકારો આવવાની પણ બનતું હોય છે જેના કારણે આખો છોડ સુકાઈ જવાની ઘટના બનતી હોય છે પછી કીટક એવી આવે છે કે જે કીટકો પાનને કોરી ખાય આ બધાથી બચવા માટે શું ઈલાજ જરૂરી टमाटर की फसल में कई तरह के रोग लगने के खतरे होते हैं इसमें अलग अलग तरह के कीट और वायरल रोग फैलते हैं टमाटर में कीट वाले रोगों में टमाटर की फसल में कई तरह के कीट वाले रोग लगते हैं जो खाकर पौधे के कोमल बागु को हानि पहुंचाते हैं इसमें फर्स्ट जो रोग जो है सफेद मक्खी से होने वाले रोग है सफेद मक्खी कीट रोग पत्तियों का रस चूस उसे हानि पहुंचाती है और उसके कंट्रोल कंट्रोल के लिए ये डाई मिथ्युएट का स्प्रे करना चाहिए या मिथाइल डेमेटोन का स्प्रे करना चाहिए दूसरा जैसे हरा तेला की रोग जिसको बोलते हैं ग्रीन बीट डिजीज ये हरा तेला की टमाटर की फसल में लगने, वा, लगने वाला खास रोग है जो कि हरे रंग का होता है और ये कीट पत्तियों की निचली सतह में उपस्थित होकर पत्तियों का रस चूस लेता है और पत्तियां सूख गिरने लगती है मुरझा गिरने लगती है इस रोग के बचाव के लिए मोनोक्रोटोफोस करके ये आता है कि इंसेक्टिसाइड उसका छिड़काव करना चाहिए तीसरा होता है तम्बाकू की इली रोग तम्बाकू की इली रोग जो है उसके कंट्रोल के लिए नीम ऑयल का छिड़काव किया जा सकता है और दूसरा कि फल छेदक रोग जो आता है जो कि फलू फलू में उसके कीट रोग उसके दब, दबे, कर दबे कर देता है ब्लैक धब्बे कर देता है और फल को अंदर से खाके खोखला कर देता है इसके रोकथाम के लिए डेल्टा मेथ्रिन दो से पांच एम प्रति लीटर के हिसाब से छिड़काव करना चाहिए और अदर रोगों में गिना जाए तो इसमें वायरल रोग जो आते हैं उसमें आर्द्र गलन वायरल रोग है इसमें बाविस्टिन का छिड़काव जो सिस्टमेटिक पंजीसाइड है दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से करना चाहिए और अंगेती जुलसा वायरस रोग है ये अक्सर गर्मियों में मिलता है और ये टमाटर की फसल में ही होता है मैक्सिमम इसके रोग के लिए डायथेन जेल सेवेंटी एट का छिड़काव करना चाहिए और पछेती जुलसा रोग जो होता है ये बारिश के मौसम में आता है और इसके रोकथाम के लिए मैंकोजेड या रेडियोमेल एमजेड का छिड़काव किया जा सकता है दूसरा रोग है बकाये रोट रो, वाले रोग आते हैं

जब फलों को तोड़ते वक्त जो ज्यादा लाल फलू को अलग रखना चाहिए और थोड़े से हल्के लाल होते हैं या कठोर फलू को अलग रखना चाहिए जो ज्यादा पके हुए फल है उनको नजदीकी मार्केट में आप सेल कर सकते हैं और जो ज्यादा दिन तक चार या पांच दिन तक स्टोरेज किए जा सकते हैं उनका ट्रांसपोर्टेशन आप दूर किया जा सकता है और हर दस दिन में या पंद्रह दिन में आप फलों की तुड़ाई की जा सकती है और कंटिन्यू ये जो है फल लगभग एक साल के लिए होता है जैसे कोई भी वेजिटेबल मिर्ची का जो फसल चक्र है वैसे भी आठ, आठ या नौ महीने तक आप रेगुलर में फसल फल तोड़ सकते हैं अच्छा खर्चा तो तो नहीं, नहीं सामने लग... आवक बात कि खेडूत भाई खेड रोपनी करे तो एकड़ दर्चो आ सके आवक के रही सके पाक थकी खर्च में एप्रोक्सीमेट तो पर एकड़ पचास से पचपन हजार के अंदाजित इसके खर्च आता है और पांच से साढ़े पांच इसमें आवक का लगभग रहता है और एक एकड़ में लगभग लग हजार के के आसपास टमाटर निकलता है क्योंकि एक टमाटर पे लगभग बीस किलो से लेके पैंतीस किलो तक आ, आवक टमाटर के जी की आवक मिलती है तो लगभग अंदाजित बीस हजार के एक एकड़ से टमाटर का उत्पादन होता है ओके okay. અચ્છા હવે મારો બીજો પ્રશ્ન એ છે કે ઘર આંગણે શાકભાજી વાવવાનો અત્યારે ટ્રેન્ડ વધ્યો છે ઘર આંગણે શાકભાજી આપણે વાવી છે તો ગૃહિણીઓ કે અથવા તો પછી ટેરેસ ગાર્ડનિંગના જે શોખીન લોકો છે તે લોકો પોતાના ઘરે અગર ટામેટાની વાવણી કરવા ઈચ્છે છે તો ઘર આંગણે કેવી રીતે વાવી શકાય કુંડામાં વાવવું છે તો કેવી રીતે વાવી શકાય પોટિંગ સોઇલ જે છે તે કેવી રીતે તૈયાર કરવી જોઈએ ઘર આંગણે વાવવા માટે पहले तो जैसे कुंडे कुंडे के आकार है वो अलग अलग आकार के कुंडे यूज में लिए जा सकते हैं लेकिन जो इसका साइज है वो एक फिक्स करके मीडियम साइज के कुंडे यूज में लेने चाहिए क्योंकि जितना मीडियम मे, या बड़ा कुंडा होगा तो उसमें उत्पादन की शक्यता भी उतनी बढ़ जाती है क्योंकि प्लांट को फैलने का स्पेस मिल जाता है साथ ही जो इसमें मीडिया कुंडे के लिए जो मीडिया यूज में ले रहे हैं या जो पॉलिथीन यूज में ले रहे हैं उसमें जो मीडिया भर रहे हैं उसमें मिट्टी का पोर्शन एक पोर्शन मिट्टी का रख सकते हैं दूसरा पोर्सन उसमें आप वर्मी कंपोज यूज ले सकते हैं यानी फाइव थ्री और टू के रेशो में ले सकते हैं टू परसेंट इसमें नीम के यूज में ले सकते हैं या नीम खोल या अरंडी खोल यूज में लिया जा सकता है और जब प्लांटिंग करते हैं तो नर्सरी से जैसे हाईटेक नर्सरी वहां से आप पौध ले लीजिए और एक कुंडे में एक या दो पौधे आप लगा सकते हैं और जब पौध की ग्रोथ होती है तो उसको ऊपर धागे से या किसी से भी उसको या फिर उसमें बांस का एक छड़ी लगा के उसको स्ट्रेंथ दिया जाता है तो उसमें उसका लागत अच्छा आएगा और तो लगभग घर में एक कुंडे से आप लगभग 12 से 15 किलो या 18 किलो तक की आवक ले सकते हैं कुंडे से આપણે ઘર આંગણે રોપી છે તો એક સપોર્ટ પણ આપો સાથે જરૂરી છે ખાતર તબક્કાવાર કેવી રીતે આપો અને શું કાળજી રાખવી જોઈએ ખાસ કરીને જે અલગ અલગ પ્રકારની જીવાત લાગતી હોય છે કે રોગ લાગતો હોય છે તે બચાવવા માટે કરીને ઘર આંગણે જરે લગાવી છે ત્યારે રોગ રોગ કે લિયે આપ ઉસમે ડાયરેક્ટલી આપ નેમ નેમ કેક યુઝ મે લે સકતે મેટી કે ટ્રીટમેન્ટ કે લિયે ઓર દુસરા ઉપર ઉપર કે જીતને ભી રોગ આતે હે ઉસ કે લિયે આપ ઘર પે ઓર્ગેનિક ફર્ટિ ઓર્ગેનિક ફર્ટિલાઇઝર કા યુઝ લીજે जिसमें नीम ऑयल हो गया करंज ऑयल हो गया इस टाइप से आप ले सकते हैं और मार्केट में काफी आपको ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर उपलब्ध है फर्टिलाइजर का यूज कर सकते हैं घर पे आप वर्मी कम्पोज भी बना सकते हैं जो किचन वेस्ट निकलता है उससे आप वेस्ट से आप खातर तैयार करके वो खातर का भी यूज आप कुंडे में ले सकते हैं अच्छा अलग अलग खोल खोड़ आती हो होते अच्छा, नीम केक बात केकत करिए अलग बीजा खोल कोई आप उपयोग में ले सके हाँ, करंज खोल आता है फिर दिवेला कोल आता है उनको भी काम में नुटे, अच्छा, अलग अलग ब्रांच में टॉमेटो लर्निंग जरे जारी पॉट मे उगा हाँ ऊपर से प्रूनिंग की जा सकती है तो उसकी साइड ब्रांचेज निकलेगी तो साइड ब्रांचेज पे उसका उत्पादन भी उतना ज्यादा मिलेगा आप जितनी ब्रांचेज होगी उसका उत्पादन उतना ज्यादा आएगा से करते हैं, तो आप तो गर्मी का मौसम है तो टू आवर्स के लिए सिंचाई पत्ती कर सकते हैं बारिश या सर्दी का मौसम है तो बारिश के मौसम में सिर्फ बेज मेंटेन रखना है आपको जहाँ पे पानी भरा रहेगा वहां पर टमेटे की खेती में आपको दिक्कत आएगी वो उसमें क्या होगा कि जड़ सलन सड़न का रोग आ जाता है वो सारे रोग आ जाते हैं दूसरा इसकी जो रूट है टमेटा का टमेटा का जो रूट है ऊपर ही रहता है इसलिए पानी का भेज ज्यादा नहीं होना चाहिए जड़ सड़न गलन और वो सारे रोग आने की संभावना रहती है फर्टिलाइजर सिस्टम को देखा जाए तो इनिशियल स्टेज में जब प्लांटिंग कर रहे हैं तो 15-20 दिन बाद आप उन्नीस उन्नीस फर्टिलाईजर यूज ले सकते हैं दो किलो पर एकड़ के हिसाब से आप ड्रिप में दे सकते हैं हर 15 दिन में दो दो किलो तीन तीन किलो फर्टिलाइजर का यूज लीजिए फिर उसके बाद में अगला डोज आप बारह इकसठ का रखिए तीस से पैंतीस दिन में फिर चालीस से पैंतालीस दिन में जब फ्रूटिंग फ्लोरिंग स्टेज आती है तब तेरह जीरो पैंतालीस या बारह जीरो बाउंड चौंतीस यूज में ले सकते हैं फ्रूटिंग स्टेज में आपको पोटास की ज्यादा जरूरत पोटेशियम सल्फेट की ज्यादा जरूरत होती है तो आप जीरो जीरो पचास का यूज लीजिए तो जीरो जीरो पचास आप रेगुलर यूज में लेंगे जब आपका पिकिंग हो गया उसके बाद में जीरो जीरो पचास रेगुलर में यूज लीजिए और जब, जब फ्लावरिंग स्टेज आ रही है तब पानी का थोड़ा मात्रा कम करिए इनिशियल स्टेज में पानी की जरूरत पड़ती है फ्लावरिंग स्टेज में, में पानी की मात्रा कम करिए फ्रूटिंग स्टेज में वापस पानी की जरूरत पड़ती है तो उस समय पानी की ઓકે એટલે આપણે ઘર આંગણે જ્યારે વાવતા હોઈએ છીએ ત્યારે તેની અંદર પાણી ભરાઈ ના રહે તે પ્રકારે ખાસ ડ્રેનેજ સિસ્ટમ પણ રાખવી જરૂરી કે પાણી વધારાનું પાણી ડ્રેનઆઉટ થઈ જાય અને તેમાં આપણે બાલું કહીએ છીએ જે નદીની રેત આપણે મિક્સ કરતા હોઈએ છીએ તેનું પણ થોડું પ્રમાણ મિક્સ કર્યું હોય મિક્સ કર્યું હોય મિક્સ સાથે કોકોપીટ એટલે બેડનું પ્રમાણ પણ સાથે થોડું મિક્સ રાખી શકે હોલ્ડ કરી શકે જી બિલકુલ ખુખુ ખૂબ આભાર ભરતભાઈ આપ અમારી સાથે જોડાયા અને ચર્ચામાં ભાગ લીધો અને ટોમેટોની ખેતી ખેડૂત મિત્ર કરે છે અને ઘર આંગણે અગર ગૃહિણી કે કોઈ શોખીન જે ટેરેસ ગાર્ડનિંગમાં જેઓ શોખ ધરાવે છે તેઓ કરી રહ્યા છે તો તેમના માટેની ઉપયોગી માહિતી આપણને ભરતભાઈ દ્વારા પૂરી પાડવામાં આવી એક મહત્ત્વના પાક તરીકે જોતા હોઈએ છીએ તેની અંદર વિટામિન્સ અને મિનરલ્સ પણ ઘણા પ્રકારના આપણને જોવા મળતા છે ટૉમેટોની આપણે અલગ અલગ રીતે ઉપયોગ પણ કરતા હોઈએ છીએ દાળ હોય શાક હોય કે પછી કોઈ ગ્રેવી બનાવતા હોઈએ છીએ ત્યારે અથવા તો પછી આપણે ડાઇનિંગ ટેબલ ઉપર સલાડની જે ડીશ આપણે મૂકતા હોઈએ છીએ એમાં ચોક્કસથી ટામેટાનું એક સ્થાન તો હોય જ છે ત્યારે વિટામિન્સ અને મિનરલ્સની ભરપૂર શાકભાજીની અંદર મહત્ત્વનું મોખરાનું સ્થાન ધરાવતું ટામેટોનું ખેતી ખેડૂતભાઈએ કેવી રીતે કરવી અને ઘર આંગણે અથવા તો ટેરેસ ગાર્ડનિંગના જે લોકો શોખીન છે તેમણે ટામેટોની રોપણી કરવી છે તો કુંડામાં કેવા પ્રકારની પોટિંગ સોઈલ જોઈએ કેવા પ્રકારે તબક્કાવાર તેને ખાતર આપવું અને ઓર્ગેનિક રીતે જેઓ ઉછેર કરે છે તેમણે કેવા પ્રકારની પદ્ધતિ સાથે જ કેવા પ્રકારની વસ્તુઓનો ઉપયોગ કર્યો તેની માહિતી આપણને પૂરી પાડી તો દર્શક મિત્રો આ હતી આજની ચર્ચા ફરી મળીશું નવા વિષય સાથે ત્યાં સુધી મને આપશો રજા આપ જોતા રહો બુલેટિન ઇન્ડિયા ભરોસો ગુજરાતનો નમસ્કાર